बंदे ने इस कांटे में एक मछली को फंसा करके समुद्र में फेंका तो कुछ ही सेकंड में उसके हाथ में पकड़ी फिशिंग रॉड बहुत ही भारी हो जाती है, जिसे वो ऊपर लेने में काफी मशक्कत करता है, लेकिन उसके बाद जो पकड़ में आया वो वाकई लाजवाब था। Oh my god! I got this before. Oh! Oh my god! Oh my god!